ओके ओके Yes. ठीक है, Yes. फीलिंग बेटर। चलो यस, इसको क्रॉस करेंगे, मस्ट बी है क्रॉस। टेक अ डीप ब्रीथ इन, आउट, डीप ब्रीथ आउट। ठीक है, नाउ व्हाट वी आर गोना डू इज, आपको हम स्ट्रेंथ ट्रेनिंग पे डालेंगे। ठीक है, अभी फ्लेक्सिबिलिटी के लिए वी हैव इंक्रीज द ब्लड सर्कुलेशन बाय द मींस ऑफ कपिंग, वी हैव डन द काइरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट फॉर द फैसेट जॉइंट्स इन द स्पाइन। नाउ इट्स अबाउट द स्ट्रेंथ ट्रेनिंग। हमने मोबिलिटी अचीव कर ली, हमने रेंज ऑफ मोशन अचीव कर लिया। नाउ स्ट्रेंथ ट्रेनिंग से क्या होगा, जो आपको एक पर्टिकुलर पोस्चर में यू वांट टू स्टे फॉर मोर देन 30 to 40 मिनट्स, सो इट विल